5 मरले का ग्रे स्ट्रक्चर पर कितना खर्चा आता है, ये जानने के लिए ये वीडियो को मुकम्मल देखें। ये शॉर्ट वीडियो है, इसमें हम जल्दी से आपको सारा रिव्यू दे देंगे, सारी क्वांटिटीज़ दे देंगे, सारी कॉस्ट दे देंगे। इसमें सबसे पहले आर्किटेक्चर की आपकी कॉस्ट है वो 20 से 25,000 रुपये, 30,000 रुपये तक जो है वो कॉस्ट आ जाती है। इसके बाद आपने एक्सवेशन पे आ जाना है। एक्सवेशन जो है वो तकरीबन 3 फुट तक आप डीप हम एवरेज ले रहे हैं इसमें। तो ये 15 रुपये स्क्वायर फुट इसका रेट है। तो ये तकरीबन 20 से 25,000 रुपये आपकी एक्सवेशन पे आ जाएगा। उसके बाद हम टर्माइट स्प्रे लेते हैं, ये तकरीबन 20,000 रुपये की ये टर्माइट स्प्रे यूज़ होगी। उसके बाद जो है फाउंडेशन में हम रोड़ी बजरी डालते हैं, तकरीबन 500 स्क्वायर फुट यूज़ होगी। वो 100 रुपये के हिसाब से तकरीबन 50,000 की रोड़ी और बजर यूज़ होगा। इसके बाद आपकी सैंड जो है वो ब्रिक वर्क के लिए यूज़ होगी, वो तकरीबन 1500 क्यूबिक फुट होगी, 45 रुपये के हिसाब से तकरीबन 70 से 75,000 रुपये की वो यूज़ होगी। इस तरह प्लास्टर के लिए सैंड एक फाइन सैंड होती है, वो 500 क्यूबिक फुट यूज़ होगी, वो 65 रुपये उसका रेट है आज का। मतलब मार्केट के हिसाब से तकरीबन 35,000 रुपये की वो यूज़ होगी। इस तरह आपकी बजरी जो है वो 800 क्यूबिक फुट यूज़ होगी, तकरीबन 155 रुपये रेट है उसका मार्केट का। तो 1,25,000 की वो यूज़ होगी। इस तरह ब्रिक्स जो है वो आपकी तकरीबन 32 से 35,000 ब्रिक्स यूज़ होंगी फर्स्ट क्लास की। तो उसका 17 रुपये ईंट का एक रेट है, तकरीबन 5.5 लाख की जो है वो आपकी ब्रिक्स यूज़ होंगी। ब्रिक्स के बाद ये आपका सीमेंट है, सीमेंट तकरीबन 100 बैग्स यूज़ होगा। ये 1,600 रुपये मार्केट रेट के हिसाब से तकरीबन 1,60,000 रुपये की आपका सीमेंट यूज़ होगा। और उसके बाद जो है वो लेबर कॉस्ट आपकी आ जाती है, वो तकरीबन 2.5 से 3 लाख आपका जो है वो लेबर कॉस्ट होगी आज के रेट के मुताबिक।